नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे YouTube चैनल पे स्वागत है। जैसे आज अभी के मौसम बदल गया है, सर्दी के दिन स्टार्ट हो गए हैं, तो बदलते मौसम के साथ साथ हमें एक दिक्कत आती है कि सर्दी जुकाम लगना, खांसी लगना, और ज़्यादातर बच्चों में दिक्कत आती है कि छोटे बच्चे हैं, जैसे ही मौसम बदलेगा, ठंडा मौसम आएगा, वैसे उनको खांसी जुकाम बुखार ये होना स्टार्ट हो जाता है। फिर क्या करते हैं कि काफ़ी लंबी टाइम तक उनकी दवाएँ चलती है, फिर वो ट्रीटमेंट बंद होता है और वापस से उनको खांसी जुकाम वापस से हो जाता है। और ये हमारे साथ भी होता है, जैसे ही मौसम सर्दी का आया या सर्दी का मौसम जा रहा है, तो उन दोनों टाइम में क्या होता है कि हमें एलर्जी की जैसी प्रॉब्लम रहती है, जैसे खांसी होना, जुकाम होना, छींकें आना। तो इन सब के लिए अपने पास एक देसी छोटा सा उपाय है, जैसे हमारी दादी नानी को सबको पता था, लेकिन अब इस जनरेशन को ये चीज़ें नहीं पता है। तो क्या करना है, जैसे कि आपको सब लोग खाना खाने के बाद में दूध पीते हैं नाइट में, या छोटे बच्चों को जैसे 3 साल का 4 साल का बच्चा है, 3 साल से जो ऊपर के बच्चे हैं, उनको क्या कर सकते हैं, हमको नाइट में दूध के साथ में थोड़ी सी हल्दी मिक्स करके देनी है। जैसे कि मान के चलो कि ये हमारे घर में एक स्टील का चम्मच होता है नॉर्मल सा, तो जैसे जितना छोटा बच्चा होगा उसके हिसाब से इसका साइज बढ़ाते रहेंगे। जैसे छोटा बच्चा है, बिल्कुल ही 3 साल का बच्चा है, तो या तो आप ऐसे चुटकी से 2 बड़ी बड़ी चुटकियाँ दूध में डालो। जैसे बच्चे को 100 ml दूध देना है, तो 100 ml दूध में 3 चुटकियाँ आप हल्दी की डालो, ठीक है। और उसको मीठा करने के लिए दूध को थोड़ा गुड़ का इस्तेमाल करो, ना कि चीनी, ठीक है। फिर आप उसको अच्छे से उबाल लो और उस बच्चे को ठंडा करके पिलाओ रेगुलर। वो बिल्कुल भी गर्म नहीं करने वाला है, उससे बच्चे को खांसी जुकाम और कफ की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। और ये चीज़ें बच्चों के लिए नहीं है, बड़े भी इस चीज़ को ले सकते हैं। बड़े हैं, मेरी उम्र के हैं, मेरे से छोटे हैं, तो बस उसमें जो हल्दी डालनी है दूध में, उसकी क्वांटिटी आप उम्र के हिसाब से बढ़ा देना। छोटे बच्चे हैं 3 साल तक के हैं तो 2 चुटकी, और उससे बड़े होते जा रहे हैं तो आप चम्मच का इस्तेमाल करो। चम्मच है, हाफ है, उससे कम है, ज़्यादा एज है तो थोड़ा बढ़ा भी सकते हो। अगर रेगुलर आप खाना खाने के बाद सोते समय हल्दी और गुड़ का मिश्रण वाला दूध अगर पी के सोते हैं, तो आपको खांसी जुकाम से 100% छुटकारा मिलेगा। धन्यवाद।